ताकि भाई फ्राइडे हमें कल 30th है, कल फ्राइडे। अच्छा कल फ्राइडे, परसों 31st। हाँ तुमको बहुत जल्दी नहीं है, कल बड़ा प्लान लगता है कुछ तो, आतंक आतंक मचा होगा। जोरदार प्लानिंग चल रहा है। मैं नहीं बता तो तुम कल न्यू ईयर लेके बैठ जाते हैं। फोन आप ही चालू कर देते न्यू ईयर का। Hi, morning, good morning. Avinash, morning, Shashi. Karthik, good morning. Chalo, let us start. Okay. So we were discussing about MLC. MLC में मैंने बताया था yesterday, short recap. MLC has how many articles? Sixteen articles. Article 5 क्या है उसमें? Regulations and Part A and Part B of the code. Correct? Article 5 comprises of regulations and Part A and Part B of the code. आपका जो regulations और Part A and Part B of the code है MLC, that has been constructed or put down in the form of 5 titles, correct? Structure of MLC for regulations and Part A and Part B of the code have been put down as 5 titles. Title 1, Title 2, Title 3, Title 4, Title 5, जो हमने कल देखा था, right? Structure of MLC. So under these 5 titles, आपके सारे regulations have been stated. इसमें से हमने कल Title 1 की चर्चा की थी in detail, that was regarding your minimum age, medicals and RPSL companies, correct? Minimum age 16 to 18 is a young seafarer, उसका ध्यान रखना है. मेडिकल वैलिडिटी एटलीस्ट 2 years आप लोग का, प्रायर जॉइनिंग हर बार एक मेडिकल होता है. यू मे बी डिक्लेयर्ड एज अनफिट है तो टेम्पररी और परमानेंट, फिटनेस है तो लिमिटेड रिस्ट्रिक्टेड एंड टोटली फिट, दैट इज वन. आरपीएसएल कंपनीज कैन नॉट टेक एनी सेपरेट चार्जेस, नो ब्लैकलिस्टिंग ऑफ सी फेयरर्स, राइट, नो वीजा ऑन कंपनी अकाउंट एंड सो ऑन, नो होल्डिंग बैक वेजेस, ये सारा RPSL company to come. Right. So when we talk about this, that contributes to your Title 1, jisme training and qualification bhi aata hai. Okay. Training and qualification, yani aapke certificates have to be appropriately issued by your training institutes, right? Aapke jo certification hai. Appropriate qualification from appropriate institutions. So that is your modular certification jo aap log karte jaate ho as per SPCW. Okay. Isme ek tha ki regarding your authenticity of the certificates. Wo ek chalu hua tha, agar aapko ko malum hoga. Kafi companies COCs ko verify karati thi. Verify kara ke leke aao and so on. So that is also another. Title 2 जो condition of employment का है, this was defining your standard agreement. और standards of agreement में आपका एक
एग्रीमेंट होता है जिसमें आप बेसिकली नेम, डेट ऑफ बर्थ, एड्रेस, नेम ऑफ शिप, ड्यूरेशन ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, वेजेस, ऑल योर बेसिक डिटेल्स आर शेयर्ड फॉर दैट पर्टिकुलर वेसल, जहां पे टू पीपल विल साइन, क्रूइंग मैनेजर एंड सीफेरर. Seafarer will always sign with a tick mark that says terms and conditions as per CBA. यहाँ तक मैंने कल बताया था, right? So when you talk about a CBA, let me just take. Whenever you have a CBA on board, that will be valid for a specified period only. आपको मालूम होना चाहिए कि आप valid CBA देख रहे हो. First of all, आपके हाथ में कोई expired CBA ना थमाए. Naturally, you should know that it is valid for certain period of time only. So it may be for given for a period of 3 years. जैसे इसमें 15, 16 and 17. अगर कोई revision of wages है, revision of number of days है, leave wages है, जो भी है. आपके compensations है. What are the compensations you can get? Compensation in the form of accident, death. Death and disability benefits, right? So, जो आपके benefits हैं, they are also given in your particular CBA. So, when you talk about a particular CBA, in a CBA you have all the articles given for various details जो आपके लिए एप्लीकेबल है, सच एज ड्यूरेशन ऑफ एम्प्लॉयमेंट, प्री एम्प्लॉयमेंट, प्रोबेशनरी सर्विस. होता है ना, नया कंपनी ज्वाइन किया है, उसमें पहला 2 महीना 3 महीना एज प्रोबेशन. इफ यू ज्वाइन एज फर्स्ट कॉन्ट्रैक्ट है, मेरे को स्ट्राइक लग गया तो मैं भी नाचेगा? यू कैन नॉट डू दैट नेचुरली. फर्स्ट टाइम किसी फर्स्ट कंपनी में हो, यू गो ऑन प्रोबेशन. दैट अप्लाइज टू शुभम ऑल्सो. That is on the owners to decide naturally. अगर आप cadet से आए हो, they may not count that as employment. That they may count as training. So employment may be from third mate, basically when you join. Likewise, बाकी mates अगर आप company change करते हो, that will be a probation period. That is clearly mentioned in this article. Duration of employment में hours of duty. इसमें काफी चर्चा होती है, लोगों को काफी doubt होता है. आपके सीबीए में क्लियरली ये कॉन्ट्रैक्ट में फ्रंट पेज पे लिखा होता है, इट इज 8 आवर्स पर डे, मंडे टू फ्राइडे, सैटरडे संडे हॉलिडे. यस और नो? दैट डज नॉट मीन कि 8 घंटे बाद आप छुट्टी कर सकते हो या सैटरडे संडे काम पे नहीं आओगे. इन योर वेजेस दे हैव गिवन यू अ फिक्स्ड ओवरटाइम, करेक्ट? दैट फिक्स्ड ओवरटाइम हैज बीन कैलकुलेटेड विद एडिशनल 2 आवर्स अ डे और व्हाटएवर. If you are working on certain holidays or Saturday and Sunday, watchkeepers are working on Saturday and Sunday. So, आपका compensated leave जो होता है, additional wages और other wages में जो आता है, that has been compensated. So, mainly a lot of crew has this misconception. होता है ना, कोई एक आड़ा तगड़ा मिलेगा तुमको, बोलेगा कि मैं, मेरे को OT नहीं चाहिए, मैं 8 घंटा काम करके छुट्टी करेगा, है ना? मिलेंगे आप लोग को करियर में ऐसे लोग मिलेंगे, they will say that मेरे को OT नहीं चाहिए, मैं अपनी सैलरी में खुश है पर मेरे को 8 घंटे से ऊपर काम नहीं करना. That is not how it works. The company is giving him a certain fixed OT. I hope you understand. There is 110 or 103 hours of fixed OT. This is in compliance with ILO watchkeeper. आपका जो watchkeeping rest hours है, right? Rest hour compliance के हिसाब से फिक्स ओटी उसको सैलरी में मिल रहा है 103 और 110 आवर्स. दैट डज अकाउंट फॉर एडिशनल 2 आवर्स अ डे और सैटरडे का वर्क या संडे का वर्क, उतना उसको मिनिमम काम करना पड़ता है. इज दैट क्लियर? ओवर एंड अबव कुछ किया है तो उसका एडिशनल मिलेगा. तो जब वो क्रू आपको बोलता है, स्पेशली मेट्स, कि मुझे एडिशनल ओटी नहीं चाहिए और मैं छुट्टी करेगा, वैसा नहीं चलता है. He has already signed for his
फिक्स्ड ओटी पे, यस और नो? तो उसको सिर्फ इतना ही बोलो, तुमने फिक्स्ड ओटी के लिए साइन किया ना तो काम करना पड़ेगा, नहीं करना है घर जाओ, सिंपल। वो एक ही फंडा है उसमें, यू हैव साइंड फॉर फिक्स्ड ओटी, क्लियर है? सो दैट इज व्हाई पीपल हैव दिस मिसकंसेप्शन दैट आवर्स ऑफ ड्यूटी, मेरा कॉन्ट्रैक्ट में 8 लिखा है तो मैं 8 ही करेगा, सॉरी दैट इज नॉट हाउ इट इज कैलकुलेटेड। वो आपका स्टिपुलेटेड वर्किंग आवर्स है, दैट डज नॉट मीन कि आपको उतना ही काम करना है। सो दैट इंक्लूड्स ओवरटाइम एंड हॉलीडेज जो मैंने बताया, other than that you have wages, allotments, leave and so on. इसमें क्या है पहले देखते हैं। So these particular articles will tell you कि आपका probation service क्या है, no more than 10 weeks, ठीक है? During this period both the seafarer and the company shall be entitled to terminate the employment. आप लोग को मैंने बताया था, when you join a ship if it is an unsafe ship, yes or no? Don't take over as a mate. अगर नया कंपनी जा रहे हो, नया प्रोसीजर है, देख रहे हो, joining के टाइम छोड़ो, within first few weeks of as probationary you can reject the vessel. Is that clear? It is unsafe. Clear? जहाज join कर लिया, अब थोड़ी मैं जाऊंगा, मेरा पैसा कटेगा, all these things will come to your mind if you don't read your CBA. Naya company join kiya hai, unsafe lag raha hai, you can tell them I want to go home at company's cost. Okay, because it is an unsafe ship. Clear? Next. Similarly, if you see duration of employment, appendix 1, hours of duty, appendix 1, overtime, appendix 2. So, ye sab details ke liye unhone kya kiya hai, aapka ek niche appendix dala hai, because every year that changes, like salary. Rest period as per STCW. Theek hai? Then you have... ये देखो, वॉर लाइक ऑपरेशंस हाई रिस्क एरिया, मैंने आप लोग को चर्चा इसके बारे में की थी जब हमने BMP-5 किया था। इन दैट यू नीड टू अंडरस्टैंड दैट इन दिस पर्टिकुलर वे, यहां पे क्लियरली लिखा होता है दैट इफ द क्रू इज नॉट कंफर्टेबल सेलिंग फॉर दिस पर्टिकुलर रूट, he may be repatriated on company account. Is that clear? The seafarer shall have the right not to proceed to such area. In this event, the seafarer shall be repatriated at company's cost with benefits accrued. Is that clear? Ye aapke CBA mein likha hota. Please refer to your CBA clearly. Seafarer shall be entitled to a double compensation for death or disability. ठीक है? Seafarer shall also be paid a bonus equal to 100% of their basic wage. ये सब आपके उसमें लिखा होता है. Is that clear? This is your compensation for going into high risk area. ये सब जो seafarer मना कर सकते हैं जाने के लिए उधर HRA या warlike zone में, ये master के लिए applicable होता है? मास्टर मतलब क्यों समझा नहीं? मास्टर के लिए मतलब मास्टर, हाँ सी नॉर्मली इफ यू आस्क मी इन एलटी दी नॉर्मली द प्रोटोकॉल इज इट इज मास्टर एंड हिज क्रू इट इज सो जो पुराने जमाने से जो या अभी भी जो कुछ कंपनीज फॉलो करती हैं मास्टर्स हैव अ डिफरेंट यू कैन नॉट से सीबीए बट दे हैव अ डिफरेंट एग्रीमेंट मास्टर्स के लिए They don't belong to the CBA actually speaking. वो उन्होंने एक तरीके से उसको contractual बनाने के लिए CBA का नाम दिया है, but master cannot be termed as crew under CBA. भाई सर, he is owner representative ना? He is owner's representative. That's why he has a separate terms and conditions. वही बता रहा हूँ. So normally he has a different terms and conditions to follow with the owners. He will not get into this.
ठीक है? ऑल राइट. ओके. सो चीफ फाइनेंशियल हैव द राइट टू एक्सेप्ट और डिक्लाइन द असाइनमेंट विदाउट रिस्क ऑफ लूजिंग हिज एम्प्लॉयमेंट. गाइस, ये आपके सीबीआई में लिखा होता है. आपको अगर कोई इस बात पे थ्रेटन करेगा कि जॉब खा लेंगे एंड ऑल दोस थिंग्स, तो आप उसको बोल सकते हो, भैया मेरे सीबीआई में लिखा है, ऐसा कुछ नहीं, यू कैन नॉट डू एनीथिंग. ठीक है, ये आप लोगों को पता होना. दैट इज व्हाई आई एम सेइंग, जब ऑन बोर्ड जाते हो, लॉन्ग सेलिंग चल रही है, अपना सीबीआई निकाल के पढ़ो, तुम्हारे बेनिफिट्स क्या है. एटलीस्ट आई एम प्रीटी श्योर आप लोग इतने आर्टिकल्स तक आगे नहीं पढ़ा हो किसी ने सीबीआई खोल के. That is only your benefit. मैं वही बता रहा हूँ. This is purely your benefit. आप लोगों को पता है जहाज डूबेगा तो आपको पैसा मिलेगा? किसी को पता है? Anybody aware of it? Don't allow your people to run towards the cabin. कि मेरा नया नया लैपटॉप पिछले पोर्ट में लिया था मैंने, है ना, 1000 यूरो का. I should take that with me in the lifeboat. Sorry, don't do that. Brief your crew that they will get a standard amount. ठीक है. When any seafarer suffers total or partial loss or damage to their personal effects while on board as a result of wreck, loss, stranding or abandonment of the vessel or as a result of fire, flooding, collision, so on, caused by the seafarer's own fault or theft, excluding hai wo, they shall be entitled to receive from company compensation up to whatever, appendix 3. So, let's go to these appendix first. Termination वगैरह नहीं पढ़ना है. Let's go to the appendix first. Appendix 1. Duration of employment maximum कितना होता है वो लिखा होता है इसमें. Normal working hours not exceed 8 hours per day Monday to Friday. That is your normal working hours under salary. Holidays. Mates, मैंने आप लोगों को कल बताया था. Holidays का हिस्सा आप इसमें से देखोगे. कितना ऑप्शन है, क्या कौन से दिन पे ओटी देना है, नहीं देना है. लीव एंटाइटलमेंट्स, आपकी छुट्टी कितनी होती है, इस पे एक चर्चा में करूंगा, रुको पहले ही देख लेता. वेजेस का एक पूरा टेबल होता है सीबीए में. बेसिक वेज कितना है, फिक्स्ड ओटी कितना है, ये वो कितना है, टोटल कितना मिलेगा, एवरीथिंग इज गिवन. दिस इज फॉर द ईयर 2015, ऊपर लिखा है कोने में. 2016 में अलग होता है, इट्स अ डिफरेंट वेज स्केल. सिमिलरली 2017 में देयर इज अ डिफरेंट वेज स्केल. प्लीज चेक ऑलवेज. कई बार मिस प्रिंट हो गया तो $50-100 अननेसेसरी कम मिलेगा, जो भी है इंक्रीमेंट, जो भी होने दो. ठीक है, आप यहीं पे देख लो, चीफ ऑफिसर का यहाँ पे 3945 है, पिछले वाले में देखो कितना है, 3786. यस और नो? लगभग लगभग $150-200 का फर्क है. सो जस्ट फॉर एनी मिसप्रिंट, चेंज ऑफ ईयर, किसी सिस्टम में ग्लिच था, किसी भी कारण से तुम्हारे वेजेस कम होने के चांसेस. सो बी वेरी केयरफुल, यू शुड बी अवेयर ऑफ. ये देखो, क्रू इफेक्ट्स, कंपनसेशन. Maximum compensation for loss of effects, for loss, stranding, grounding, sinking, collision, जो भी है, shall be $3,300, which includes cash up to $330. ये आपके CBA में लिखा होता है. तो ये अपने क्रू को abandon ship drill के briefing, debriefing में बता देना. नया कुछ personal effect होगा, phone, laptop, ये सब के पीछे मत भागो. ठीक है, क्लियर है? इट विल ऑल बी कॉम्पेंसेटेड. सिमिलरली यू हैव डिसेबिलिटी बेनिफिट. डिसेबिलिटी में आपका परसेंटेज वाइज होता है कितना कॉम्पेंसेशन मिलना चाहिए, रैंक वाइज ऑफकोर्स. नाउ इन दिस एस्पेक्ट परसेंटेज इज डिसाइडेड बाय कितना आपका डैमेज हुआ है. सो whatever is the damage that is clearly written in the compensation scale, kahan kahan mera kya
यू नो किसी का थंब टूटा, किसी का उंगली टूटा, ये टूटा वो टूटा, उसका परसेंटेज दिया हुआ है यहाँ पे. दैट परसेंटेज विल एड अप टू योर टोटल परसेंटेज यू विल गेट 20%, 25%, 30%, कितना परसेंटेज डिसेबिलिटी है. क्लियर? वो परसेंटेज डिसेबिलिटी बेनिफिट मिले. क्लियर है? जस्ट फॉर योर अंडरस्टैंडिंग. एवरीथिंग इज देयर, नी हिप पैरालिसिस तक सब कुछ है इसमें. ठीक है? रिस्ट, आर्म, एल्बो, टच वुड किसी को ना कभी यूज पड़े इसका. बट योर नेक्स्ट ऑफ किन शुड बी अवेयर ऑफ दिस. समझ में आ रहा है? नेक्स्ट ऑफ किन को पता होना चाहिए कितना परसेंटेज मिलना चाहिए पैसा. क्लियर है? सो बी वेरी केयरफुल एंड अंडरस्टैंडिंग की सीबीए मिलता है तो उसका एक यू नो प्रिंट पीडीएफ करके, एटलीस्ट ये मेन पन्नों का प्रिंट पीडीएफ मार के ईमेल करके रखो अपने नेक्स्ट ऑफ किन को. यस और नो? इन एनी केस इसको रेफर कर लेना अगर आपको कुछ बेनिफिट मिलना है तो. खुद ही सोचो यार, डेथ के बाद कोई चूना लगा देगा, उनको थोड़ी पता लगेगा सीबीए में क्या लिखा होता है. अगर तुमको, मान लो अगर तुमको कंपनी के हिसाब से किसी को भी 80 लाख मिलना होता और उसको बोलता आपको 60 लाख दिया जा रहा है फॉर कंपनसेशन, वो तो वैसे ही खुश हो जाएगा. उसको थोड़ी मालूम कि 80 लाख मिलना चाहिए. दैट्स व्हाट आई एम ट्राइंग टू से. 50 लाख भी बोलोगे तो ही विल बी मोर देन कन्विंस्ड. जनरल बात कर रहा हूँ, आई एम टॉकिंग अबाउट जनरल टेंडेंसी कि कुछ तो कंपनसेशन दिया कंपनी ने बट इट वॉज इनएडिक्वेट. ठीक है? सो हैव दिस habit of informing your next of kin ki bhaiya isko CBA naam ki cheez bolte hain jisme terms and conditions are for benefits. In any eventuality please isko refer karna. At least ye to pata hona chahiye ghar walon ko. Theek hai? Thank you. So let's look at one more thing. There is an article for misconduct also made, it's very important for you. आपके crew पे कोई अगर misconduct वगैरह होता है, there is a situation, you refer your CBA to take any action. ठीक है? I want to show this. तो यहाँ पे for your accumulated leave जो होता है, leave में every seafarer to whom this agreement applies shall be entitled to 9 days of vacation leave with pay for every month of service. मतलब आपकी accumulated leave में भी for let's say 9 days per month, मतलब अगर आप 6 महीना की service करते हो, 9, 6, 54. आपकी कंपनी लीव इज 54 days. आई होप यू अंडरस्टैंड. अगर पर महीना 9 days है, 6 महीने का 54 days हो गया. करेक्ट अविनाश, शशि फॉलोइंग ना? सो इन दिस एस्पेक्ट यू मस्ट नो कि आपकी जितनी भी बेनिफिट्स होते हैं इन टर्म्स ऑफ इंश्योरेंस है, जो भी है वो इसी पीरियड में होता है, उसके बाद नहीं होता है. That was another reason for me to tell you that you take your own insurance. आप कहां कौन से दिन के टेक्निकलिटी में फंस जाओगे, कुछ कंपनसेशन नहीं मिलेगा, यू डोंट नो. ठीक है? सो मेक श्योर यू हैव योर ओन इंश्योरेंसेस, पर्सनल इंश्योरेंसेस. कॉर्पोरेट इंश्योरेंस पे परसेंटेजेस ऑफ सेटलमेंट्स आर वेरी लेस, सो प्लीज कीप योर ओन इंश्योरेंसेस ऑलवेज. ठीक है? दैट इज वन. Insurance में just a guidance for you guys. Make sure you declare your place of work. Place of work जो भी है, टैंकर पे काम करते हो, ship पे काम करते हो, allow. Premiums are different. ठीक है? So that way, make sure you have your own insurances.
एंड लीव वेजेस का जो फंडा है या लीव का जो फंडा है, दिस कैन कम एज अ पार्ट ऑफ योर कलेक्टिवली बार्गेनिंग द कॉन्ट्रैक्ट. उसको बोलो भैया तुमने एग्रीमेंट में तो लिखा है 10 दिन पर मंथ, मेरे को इसको 15 दिन करके दो, तुम्हारा इसमें कुछ नहीं जाएगा बट मेरा बहुत कुछ जाएगा उसमें. यस और नो? 15 का 20 कर दो, व्हाई नॉट, जो भी है, व्हाटएवर यू कैन बार्गेन, लेट माय लीव बी लॉन्गर. इसमें जैसे 9 लिखा है 12 कर लो, व्हाटएवर इज डन बार्गेन. 15 नहीं कर सकते, 12 करके दिखाओ. सो दैट इज द आइडिया यू हैव टू फॉलो. क्लियर? क्लियर है यहां तक? प्लीज, बार्गेनिंग में यू कैन डू ऑल दीज फैक्टर्स, इंश्योरेंस, लीव, है ना, कौन किसका कितना कवर है, क्या है, रिपैट्रिएशन -1 month, +1 month नहीं चाहिए. दीज आर ऑल टर्म्स ऑफ बार्गेनिंग योर कॉन्ट्रैक्ट एंड इट इज वैलिड एज अ फंडामेंटल राइट अंडर MLC. क्लियर है? CBA, कलेक्टिव बार्गेनिंग एग्रीमेंट. इसमें CBA कौन कैसे बनाता है, मेट्स आई विल डिस्कस विद यू सेपरेटली. आई वांट टू टॉक अबाउट बेसिकली ITF एग्रीमेंट्स एंड ब्लू सर्टिफिकेट, ग्रीन सर्टिफिकेट क्या होता है, IBF क्या होता है, JNG क्या होता है. ठीक है, सो ऑल दीज थिंग्स आई विल डिस्कस सेपरेटली. ओके, दैट विल बी पार्ट ऑफ NV2 ITF, वो आप लोग के लिए फंक्शन एडिशनल उसमें आएगा. ऑलराइट, When we look at now Title 3 में आपका basically we talk about accommodation. अच्छा, sorry, one minute, not Title 3. Title 2 में we need to discuss about wages. Wages के लिए आपका paid on a monthly basis. You are given account of wages, correct? आपका पूरा उसमें transmitting to family accounts, choice of accounts, everything is available. India में multiple accounts available allowed नहीं है, right? That's what they say. कि multiple accounts नहीं कर सकते, but it is allowed. The fact is multiple accounts free में नहीं कर सकते. There is a difference. Clear? With charges you can do, but it is allowed. अगर आपको दो अकाउंट में पैसे डालने हैं, स्प्लिट करके आप डाल सकते हो, चार्जेस लगते हैं. दे आर नॉट ओनली एनकरेजिंग, दैट्स ऑल. बिकॉज़ अपने इंडिया में फ्रॉड प्रैक्टिसेस बहुत होते हैं एंड नोबडी हैज अ टाइम टू कीप ट्रेसिंग कौन सा पैसा कहाँ गया. दैट इज व्हाई दे आर रिस्ट्रिक्टिंग इट, दैट्स ऑल. ओके, रेट ऑफ एक्सचेंज विल बी एज पर मार्केट रेट. 1 weekly ऑफ इज काउंटेड इन दिस पर्टिकुलर मैनर. वेजेस मतलब कंपनसेटरी वेजेस की बात कर रहा हूँ. 1 weekly ऑफ इज काउंटेड, अदर वेजेस डिसाइड कर दे. वर्कर्स रेस्ट आवर्स आता है. वर्कर्स रेस्ट आवर्स में सबसे बड़ा वही चेंज है जो मैंने पहले ही बताया था. MLC स्पोक अबाउट वेलफेयर टू सीफेयरर्स, कॉन्सेप्ट वॉज सेम एज पर STCW, बट उन्होंने मैक्सिमम वर्क आवर्स के बारे में बात की, STCW में मिनिमम रेस्ट आवर्स के बारे में बात की. ठीक है, STCW टॉक्स अबाउट मिनिमम रेस्ट आवर्स इन 10 आवर्स इन एनी 24 आवर्स पीरियड. दिस मैक्सिमम आवर्स ऑफ वर्क 14 आवर्स इन एनी 24 आवर्स पीरियड. ये एनी वर्ड उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना 10 और 14 है. इज दैट क्लियर? एनी वर्ड इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बिकॉज मैं अभी 12 बजे से लेकर कल 12 बजे तक देखूं, इट शुड बी कंप्लायंट. सुबह 9 से कल सुबह 9 बजे तक इट शुड बी कंप्लायंट. क्लियर? नेक्स्ट, नॉट लेस देन 77 आवर्स इन एनी 7-day पीरियड एंड मैक्सिमम 72 आवर्स इन एनी 7-day पीरियड वर्क. आपका जो वर्क पीरियड है, नो मोर देन 2 रेस्ट पीरियड्स विद 1 मिनिमम है 6 आवर्स. ये इतना मैंने आपको बोलना है. जो आपका रेस्ट पीरियड है,
one minimum as 6 hours. Clear? That is what you should remember. He will ask you this, जो मैंने left side MLC में 3 points लिखे हैं वही पूछेगा, वही बताना है आपको. Left side MLC 3 points, first 3. That's all. Maximum hours of work 14 hours in any 24 hours period. Maximum 72 hours of work in any 7 day period. Any is again important. उसके बाद no more than 2 rest periods if divided with 1 minimum as 6 hours. Clear? इसमें आपके records maintain होने चाहिए. Records में क्या होता है, आपका वो watchkeeper का client का print out आता है. उसमें watchkeeper का जो print out आता है hours of work hours rest hours का, उसमें authorized signatory होता है और दूसरा signature seafarer का होता है. One copy is the ship's copy, one copy is the seafarer's copy. Mates, make sure you give your copy to them. ML, अगर PSC आके पूछेगा उसके पास नहीं है तो deficiency मिलेगा और वो तुमको मिलेगा. Because authorized personnel has not issued the copy to the seafarer. Clear? या फिर अपने crew को बोल के रखो ये मैं तुमको दे रहा हूँ, कोई पूछेगा तो हाँ बोल. Do it whatever pleases you. या फिर उनको एक copy पकड़ा दो. तो feel original होना चाहिए sir. छोड़ा था मैंने तेरे को ना, वो रेस्ट हो गया, ऐसा नहीं होता. ठीक है, ओनली कितना होता है, किसको रेस्ट पीरियड बोलोगे मिनिमम कितना घंटा? 30 मिनट्स, 1 hour. मिनिमम 1 hour इज कंसिडर्ड एज रेस्ट पीरियड ओनली. 30 मिनट्स इज नॉट रेस्ट पीरियड. आपको पूरा घंटा गिनना पड़ेगा. क्रू को ऑफ दे रहे हो अगर किसी चीज के लिए या कुछ ब्रेक है, 1 hour मिनिमम दो इफ यू वांट टू इंक्लूड इट एज रेस्ट. ठीक है, सो आपका 12 to 1 will be considered as rest. 12 to 12:30 lunch break is not considered as rest. 15 minute tea break is not rest. ठीक है? हाँ जी बोलो. अमित सर, मान लीजिए कि इवनिंग में हाफ आवर का ड्रिल करवाया. ओके, तो हाफ आवर वो क्या रेस्ट वर्क आवर में काउंट होगा या रेस्ट आवर? वर्क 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 आवर. हाँ, कंटिन्यूटी में होगा ना, रेस्ट के बाद नहीं बुलाएगा, कंटिन्यूटी में होगा, तो वहां से वर्क चालू हो जाता है. ठीक है, मतलब एनी ड्रिल आवर इज अ वर्क आवर. दैट इज व्हाई मास्टर शुड मेक श्योर दैट ड्रिल्स आर प्लान्ड इन सच अ वे दैट देयर इज नो क्रू फटीग. आपको 3 बजे कराओगे सबका फटीग होगा. सेम नो, करेक्ट नो. ओके, हमने जो लीव का देखा था 9 days पर मंथ, उसका रिक्वायरमेंट इज एक्चुअली मिनिमम 2.5 days पर मंथ. इसका मतलब क्या होता है पहले ये सुन लो. ये नम लीव जो होता है, एक तो उसमें आपको वापस या रीजॉइनिंग के लिए कंपनी फोर्स नहीं कर सकती. इट इज ओनली विद योर कंसेंट. अगर कोई इमरजेंसी ज्वाइनिंग आती है, जो मैंने पिछले एग्जांपल में 54 डेज बताया था, उसमें कंपनी कैन नॉट फोर्स यू टू ज्वाइन. इट इज ओनली विद योर कंसेंट. इफ आई डोंट वांट टू ज्वाइन, आई विल नॉट. ठीक है, 1 महीना ही है, 15 दिन ही है, चले जाओ, वापस उतार देंगे. इट इज योर कंसेंट. ठीक है, ओके. फॉर रिपैट्रिएशन ऑलवेज कॉस्ट बाय कंपनी. इफ रिपैट्रिएटेड देन इट इज अंडर द टर्म्स एंड कंडीशंस ऑफ CBA. अगर आपने खुद से साइन ऑफ मांगा है, इट इज योर चॉइस, यू पे. इफ इट इज बाय कंपनी चॉइस, कंपनी पेस. मिसकंडक्ट एंड डिसिप्लिनरी एक्शंस में यू पे. ठीक है, कंपनी डज नॉट पे.
सो सीबीए में क्लियरली लिखा होता है इट इज इंडिकेटेड एज वी हैव सीन व्हेन द सी फेयरर विल पे एंड योर कॉन्ट्रैक्ट कैन नेवर बी कैरिड आउट मोर देन 12 मंथ्स ठीक है ओके टाइटल 3 में इतना सवाल नहीं पूछा है बट I told somebody told me कि cloth locker पूछा था किसी को या headroom पूछा था somebody said so ये minimum जो है इतनी चीजें लिख दो max one per cabin berth dimensions 198 by 80 centimeters cloth and locker and drawer of 500 liters headroom greater than 203 one tub and shower and one WC for every 6 person इसमें अगर आपके पास कोई आता है क्रूस है सर मेरे कैबिन में वैक्यूम टॉयलेट नहीं चल रहा है इट इज अगेंस्ट MLC आते हैं ऐसे लोग बहुत बार मिलेंगे MLC का वायलेशन हो गया तो उसको ये वाला कहानी सुनाने का देयर इज वन WC फॉर एवरी 6 पर्सन तो आप क्या करोगे आप कॉमन टॉयलेट यूज करोगे कॉमन टॉयलेट इज वर्किंग आपके ए डेक अपर डेक में कॉमन टॉयलेट्स है प्लीज यूज दैट टिल वी गेट द स्पेयर्स एंड रिपेयर योर टॉयलेट यू शैल यूज द कॉमन टॉयलेट सिंपल इट इज गिवन इन द MLC ओनली क्लियर है दैट इज वाई Some ships have sharing bathroom also. एक साइड दो साइड कैबिन होता है बीच में बाथरूम होता है वो भी होता है फूड एंड केटरिंग में अगेन यू शुड हैव फूड ऑफ अप्रोप्रिएट क्वालिटी इट शुड बी फ्री ऑफ कॉस्ट ठीक है इट शुड बी कवरिंग ऑल द रिलीजियस सेंटिमेंट्स एंड कल्चरल backgrounds food shall be of variety menu ye mate ko dekhna hai pura ye nahi ho raha hai to kya karoge chief cook ko bulao orient karke usko menu pakdao halanki ye sab mein captain ghus jata hai but ye mate ka kaam hai captain nahi kar raha hai to mate please use karte hain wo nahi kar raha hai to main kyu karun karke karoge to aapka khud ka report kharab ho jayega because crew will complain to the master agar master In true sense, prudent रहेगा, most likely he will take your case. क्यों नहीं देख रहे हो ये सब नीचे हो रहा है तो correct? So as a mate, you will directly tell chief cook prepare a menu and give him and see his performance. So variety menu is a requirement under MLC. So, before the crew complains, you make sure your menu is rotated. Cook shall be trained and qualified. आजकल वो COC आता है सो किसी को अपने शिप में चीफ कुक के हेल्प के लिए मत लगाना उसके लिए कंप्यूटर में एंट्री कर दो है ना इन्वेंटरी में हेल्प कर दो कोई जरूरत नहीं वो COC लेके आ रहा है ये सब ट्रेनिंग लेके आ रहा है एक्चुअलिंग कैसे करना है क्या बनाना है क्या यूज करना है कैसे यूटिलाइज करना है रिसोर्सेस इज हैविंग अ COC पता सो इज ट्रेन एंट्री क्या मारना है एंड इज पेड फॉर दैट सो डोंट अलाउ एनीवन टू डू हिज जॉब हां जी शुभम बोलो सर किसी शिप में चीफ कुक का जो हेल्पर रहता है GS वो अगर GS मतलब वैसे ट्रेनिंग करके नहीं आया नॉर्मल हो गया GS में कर सकते हैं क्या वो रूल्स में है जीप रेटिंग किया है उसे स्टूवर्ड का कोर्स किया तो कर सकते हैं स्टूवर्ड का कोर्स नहीं किया तो नॉर्मल तो यार वो कम कर सकता है फिर वो कंपनी पे है टू टेक और नॉट टू टेक या मास्टर के रिकमेंडेशन पे है फिर वो लेना है कि नहीं लेना है क्योंकि फिर कंपनी अगर उसको खाली कांटेक्ट करके भेजेगी दैट इज नॉट अ बिग थिंग बट अगर उसको काम ही नहीं आता तो क्या करेगा वो एक शिप पे सब ऐसे काम हां
एक शिफ्ट पे ऐसे ही था, वो दो टेक प्रोग्रेस आते थे, एक गैली में रहता था एक डेक पे रहता था। हाँ तो दैट इज कंपनी जो भी बोल रहा है कंपनी पे है वो, उसको नहीं आता है तो देन नेचुरली चेंज होगा वो बंदा। फोर शुड बी सफिशिएंट फॉर नंबर ऑफ डेज एंड नंबर ऑफ पीपल ऑन बोर्ड, अप्रोप्रिएट क्वांटिटी। ऐसा नहीं होना चाहिए कि पहुंचने से पहले अगर दो दिन एक्स्ट्रा एंकर मिल गया तो आप आज बिस्किट पे उतर जाओ, चाय और बिस्किट ही मिलेगा सुबह शाम, और शाम को वो फ्रोजन वाला दाल चावल मिलेगा। So that is not the calculation. Don't do it cut to cut. Please keep extra. So 1 month provision should be there minimum on board always at any point of time. And food should be of appropriate nutritional value. MLC specifies 2,250 kilocalories, but again that is subjective because every nationality will have different intake. जैसे हम लोग अगर खाएंगे तो इंडियन जो खाना खाते हैं कॉमनली दैट विल बी वेजिटेरियन एंड चिकन मैक्स और एग्स, कॉमन बात कर रहा हूँ, बाकी आप लोग सब कुछ खाते होगे दैट्स अ डिफरेंट स्टोरी। कॉमन डाइट जो है इंडियंस का दैट विल बी मेनली ऑल दिस राइट, बट वेज एंड चिकन एंड एग्स। बट इफ यू टॉक अबाउट लेट्स से इटालियंस और समवन, उन लोग का चीज ब्रेड्स डिफरेंट, डाइट इज डिफरेंट राइट, या पोर्क और व्हाटएवर दे हैव। If you talk about Russians, they'll have red meat, pura lamb, mutton or beef or whatever. So victualling may be different. So we cannot always evaluate in terms of nutritional value only, but nationality wise, cultural wise, background wise, everything is evaluated. So just for a victualling part, agar aapko janna hai, victualling is coming high, you cannot blame the vessel. Iska aapko khud malum hona chahiye ek to, hai na? कि कंपनी से अगर विक्चुअलिंग का ब्लेम आ रहा है तुम पे, यू आर नॉट मैनेजिंग प्रॉपरली। बताओ भैया आधा फिलिपिनो क्रू एंड आई हैव फ्यू रशियंस ऑन बोर्ड, नेचुरली विक्चुअलिंग विल बी हाई कंपेयर्ड टू अदर शिप्स, यस और नो? कंपेयर टू इंडियंस, इफ यू आर कंपेयरिंग टू इंडियन शिप जहां पे सिर्फ वेजिटेरियन डाइट चल रहा है, हाउ कैन यू कंपेयर टू दैट? ठीक है, तो वो आपको उस जोन में आइडिया होना चाहिए। एंड लास्ट यू हैव हाइजीन कंडीशंस, प्लीज मेक श्योर ऑल योर शिप इज इन एब्सोल्यूट हाइजीन कंडीशंस। वहां अगर हेल्प चाहिए तो लोगों को भेजो क्लीनिंग के लिए, बट मेक श्योर यू कैरी आउट अकोमोडेशन इंस्पेक्शन ऑन अ वीकली बेसिस प्रॉपरली गैली स्पेसेस में, है ना? आपका वो अकोमोडेशन इंस्पेक्शन वीकली, वो वीकली अकोमोडेशन राउंड्स टेकन, डेक लॉग बुक एंट्री और एक चेकलिस्ट होता है एवरी संडे मॉर्निंग। तो गैली इंस्पेक्शंस शुड बी स्ट्रिंजेंट और उसमें सारी चीजें चेक करके यू शुड एडवाइज द कुक फॉर क्लीनिंग और क्लीन अप, या उसको दो दिन पहले बता दो संडे को इंस्पेक्शन होगा, लेट हिम क्लीन इट एंड देन शो इट टू यू, ठीक है? सो दैट एवरी वीक रहेगा तो नेचुरली ऑटोमेशन में वो प्रॉपर क्लीनिंग स्टैंडर्ड मेंटेन रखे। हाँ जी अविनाश बोलो। सर वो पिछली स्लाइड में 12 मंथ्स लिखा था वो, हाँ पे 12 मंथ्स ये पिछला था, इसके पहले वो टाइटल टू में शायद, हाँ ये नॉट मोर देन, नॉट मोर लास्ट वाला नॉट मोर देन 12 मंथ्स, सर उसका क्या मतलब है ना? बोला तो मैंने क्या मतलब है इसका, पीएस क्लास कॉन्ट्रैक्ट, कॉन्ट्रैक्ट, हाँ कॉन्ट्रैक्ट, ओके ओके। पीछे कहाँ जा रहे हो, अभी जो बोल रहा हूँ उसको डाउट बाद में पूछना, हाँ लिख के रखो, इफ आई एम एक्सप्लेनिंग समथिंग पे अटेंशन टू दैट। सो हाइजीन कंडीशंस की अगर हम बात करें, अकोमोडेशन इंस्पेक्शन जो आपका रूटीन है वीकली, उसके चेकलिस्ट के हिसाब से गिव प्रायर इंटीमेशन टू योर क्रू, नो नीड टू गिव सरप्राइज चेक्स, इट इज अबाउट कीपिंग द शिप इन हाइजीनिक कंडीशन, इट इज नॉट अबाउट पॉइंटिंग आउट थिंग्स। सो उस जोन में शिप को मत ले जाओ, अनाउंस इट दैट देयर विल बी इंस्पेक्शन। अब जिनका जेन्युइनली हर बार खराब होता है उनके यहाँ सरप्राइज कर सकते हो टू keep them in check, but otherwise announce and do it. Secondly, under MLC aapka table, chair, you know, bed lamp, kahi lights hoti hain, everything should be in order, everything should be working. Please prepare a report and make a entry in the deck logbook that so and so cabin or whatever this thing was found damaged, chair was damaged, light was damaged,
एक चार दिन बाद हफ्ते बाद जो भी है रिपेयर अगर होता है सो एंड सो थिंग डेफिशिएंसी फ्रॉम दिस इंस्पेक्शन वाज रेक्टिफाइड एक एंट्री आपका होना चाहिए क्लियर दिस क्लियरली शोज द मैनेजमेंट रिगार्डिंग योर एमएलसी अंडर टाइटल 3 अकोमोडेशन क्लियर पल चेंज किया जो भी है एंट्री मारो ऐसा नहीं हो सकता कि हर बार तुम्हारा फाउंड सेटिस्फैक्टरी है वो भी फर्जी लगता है ना तुम उस जहाज पे बैक टू बैक दो साल से आ रहे हो तुम्हारे सारे रिपोर्ट फाउंड सेटिस्फैक्टरी नॉट करेक्ट नो दिस इज हाउ द पीएससी विल सी इट ठीक है सो एक जेनेरिक वे में उसको एंट्रीज मारना सीखो ऑलराइट That's it. When you have title 4, title 4 में इतना खास oral spontaneity कुछ नहीं है. You just need to know that first of all, the ship owner is liable to provide you medical care on board and ashore. The ship owner's liability shall be not less than 16 weeks. Any? How many months? Four months. मिनिमम 4 मंथ्स का ट्रीटमेंट वो देगा किसी का इंसिडेंट एक्सीडेंट जो हुआ है ऑन बोर्ड से लेके अशोर जाएगा जो भी है मिनिमम 4 मंथ्स तक चलेगा और अंटिल अनलेस इट इज रिकवर्ड सो दैट पीरियड विल बी कवर्ड बाय द शिप ओनर इसमें आपका एक सोशल सिक्योरिटी आता है जहां पे इंडिया में इट इज रेटिफाइड फॉर 3 out of 9 सो बेसिकली रिक्वायरमेंट इज एटलीस्ट 3 मस्ट बी कंप्लाइड आउट ऑफ 9 बेनिफिट्स एक तो ये देख लो पहले टोटल 9 बेनिफिट्स हैं क्या क्लास कैन यू एक्सक्यूज मी फॉर दिस वन मिनट का दिस वन मिनट
यस क्लास चलो सॉरी फॉर दैट या सो मैं आप लोग क्या बोल रहा था हाँ दैट नाइन बेनिफिट्स फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव थ्री बेनिफिट्स गिवन बाय इंडिया लेटली आपका जो प्ले में आया है वो आप लोगों ने सुना भी होगा दैट वाज रिगार्डिंग योर क्या है वो ग्रेच्युटी और पेंशन फंड या पीपीएफ कुछ आ रहा था ना उसमें दे वर टॉकिंग अबाउट कंट्रीब्यूशन फ्रॉम ओनर साइड एंड टुवर्ड्स द सी फेयर सो दैट वाज योर ओल्ड एज बेनिफिट बेसिकली सो पेंशन फंड आई थिंक वाज दैट हां पेंशन फंड ही है सो दैट इज स्टिल येट टू कम और इफ इट हैज बात ऑलरेडी हो चुकी है बट इज दीज आर द नाइन बेनिफिट्स दैट आर entitled under MLC medical sickness unemployment apne unfortunately nahi hai old age employment injury benefit family benefit maternity invalidity and survivor apne india mein filhal last 3 have been included in your contracts maternity sabko malum hai ye अजीब से सवाल मुझे किसी ने किया था कि हमें एप्लीकेबल है कि वाइफ को एप्लीकेबल है मैंने कहा तुम कैन यू गेट प्रेग्नेंट और नॉट यू टेल मी दैट वाज अ सिंपल क्वेश्चन आई हैड आस्क्ड सो इट इज फॉर नेचुरली फॉर योर स्पाउस और इफ इट इज अ लेडी सी फेयर एज सिंपल एज दैट सो इनवैलिडिटी क्या होता है सर्वाइवर सबको मालूम है इट इज अ डेथ बेनिफिट व्हाट इज अ इनवैलिडिटी benefit invalidity something like that COC has been any kuch misconduct ke wajah se if COC has been barred or what something then we will get something benefit no. because no. somebody said before this something disability Invalidity is your disability benefit. That is why you have death and disability in your CBA also. So, your compensation benefits have been written down, and survivor and invalidity is death and disability, and we have maternity. Guys, just for your knowledge, अगर आप लोग ITF companies में sale करते हो and if you have NUI membership, आपके काफी हद तक claims वहाँ से भी settle होते हैं जो company नहीं करती है. If you are not aware of it, ठीक है? MUI मतलब शुभम जब तुम जाओगे थर्ड मेट में तब तुम्हारी मेंबरशिप बनेगी उसमें सो अंडर MUI मेंबरशिप योर स्पेशली अगर आप लोग को नहीं पता है डेंटल क्लेम आपकी कंपनी में नहीं होता है डेंटल क्लेम्स आपका सिर्फ MUI करता है तो किसी के अगर आपके सीफेरस में किसका आपका रूट कैनाल वगैरह है You can get it claimed from a decent dentist. You can go and just give the bills to MUI. They'll that was just for reimburse it. Okay. Clear for all? Okay. There are various other actually benefits you should be aware of regarding this. MUI वाले कभी जाओगे तो एक बार वहां पे बेनिफिट्स क्या है एक बार पता कर लेना यू कैन देयर आर सम हॉलिडे होम्स यू कैन बुक और देयर आर सो मेनी अदर थिंग्स अंडर MUI चार्जेस सो देयर वेरी चीप टू एक्सेस एंड देयर इन गुड लोकेशन सो अगर आप लोग कहीं जाना है जो भी है दोज आल्सो कैन बी एक्सेस यू आर पेइंग फॉर इट आप खुद पे करते हो उसकी मेंबरशिप फीस सो माइट एज वेल यूटिलाइज योर क्लेम्स एंड सेटलमेंट्स There is a maternity benefit, मतलब maternity claim also. तो कई बार उसका sizable claim MUI का होता है compared to your company. मैंने बोला था ना company का insurance is corporate insurance. You may not have that kind of settlement under company, but you can go for MUI and check first before submitting the bill in company. ठीक है? Just for information. Okay, that was for Title 4. इससे ज़्यादा आपको नहीं मालूम होना चाहिए Title 4 nothing is required. Ship owner liability and social security ये दो ही मेन चीजें हैं इसमें मेडिकल केयर शुड बी देयर ऑन बोर्ड आपके ऑन बोर्ड हॉस्पिटल होना चाहिए सब आपको पता है राइट हॉस्पिटल बेड होता है डेडिकेटेड हॉस्पिटल डोंट अलाउ एनी सी फेयर टू सेटल इन दैट कैबिन
or that hospital, sorry, hospital bed. That is also a deficiency because that is a dedicated hospital space. उसका मतलब वही बनता है अगर आपने किसी को वहां सेटल करा दिया पीएससी के कमेंट से इन केस ऑफ इमरजेंसी यू डू नॉट हैव अ हॉस्पिटल बेड नाउ सिंपल एज दैट दैट इज व्हाट दे विल टेक इट एज अ एमएलसी नॉन कंप्लायंस ठीक है सो न्यू जॉइनर्स अगर आते हैं उनको हॉस्पिटल में डाल दो चार लोग को होता है ना नॉर्मल चीज वो मत करना कहीं पे भी एमएलसी में पीएससी में ऑब्जेक्ट ओके This is the main part now. I'm interested to show you because आजकल questions इस पे आ रहे हैं. Title 5 compliance and enforcement, flag state inspections, post state inspections are responsibilities and labor supply responsibilities. ठीक है? So these are the three chapters or three sections that talk about Title 5. Labor supply responsibilities से अपना कोई लेना देना नहीं है. ठीक है? First two. फ्लैग स्टेट रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड पोस्ट स्टेट रिस्पॉन्सिबिलिटी फ्लैग स्टेट का क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है मेक श्योर ऑल द रिक्वायरमेंट्स आर एग्जीक्यूटेड ऑन बोर्ड वाया आरओ यस और नो फ्लैग स्टेट सारी अपनी रिक्वायरमेंट्स आरओ को बताएगा आरओ चेक करेगा सब कंप्लायंट है तो सर्टिफिकेट इश्यू कर देगा एमएलसी कंप्लायंट आफ्टर एन एमएलसी ऑडिट करेक्ट पोर्ट स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है कंडक्ट इंस्पेक्शंस इन पोर्ट कैरी आउट सरप्राइज चेक्स अंडर एमएलसी Yes, that will lead to compliance with port state procedures. Procedures are posted, hai na, to carry out inspections for under prevailing conventions. So MLC convention ke under PSC aayega check karega for compliance. That is given under Title 5. Maine aapko bola tha, PSC kafi conventions ke under check kar sakta hai ship pe aake. Sare conventions. So under MLC agar poocho, how can PSC come and check you under MLC. It is required under Title 5 of MLC. Yes or no? Compliance and enforcement. Port state responsibility. Clear? Yeah. I have told you that port state can come and inspect you for every convention. Every convention has a provision that you can port state on board and check under that convention. So this is for MLC. Title 5. There are a lot of questions. एंड पीएससी को कौन चेक करेगा कार्तिक नो पीएससी को फ्लैग क्यों चेक करेगा मतलब तुम्हारा कहने का मतलब है डीजी शिपिंग को सिंगापुर गवर्नमेंट क्यों चेक करेगा वो तो उसको बोलेगा बक्साले एक एक सिंपल भाषा में व्हाई सिंगापुर शुड बी इंटरेस्टेड टू चेक इंडियन फ्लैग बिकॉज It is required, sir, because India has also ratified the same conventions. So, uske hisab se standard should be maintained on the vessel which is flying a flag. No? Sing Indian flag bolega. Apna apna duniya sambhalo. Mujhe aage kyun bol rahe ho? Kya karna? I am a separate individual flag. Singapore is individual flag. PSC. Main port state ki baat kar raha hu. Port state apna kaam nahi kar raha hai ya kar raha hai. Uski baat kar raha hu main. Bhul ji. We'll keep a check on the port state. Port state को Singapore government से कुछ या Singapore government को Indian port state से कुछ लेना देना नहीं है. Indian port state is Indian government is interested what Indian port state is doing. Sir, that I can understand. Sir, हमारा भी तो audit होगा ना, इस audit system. वही पूछ रहा हूँ, कौन करेगा? IMO करेगा. Yeah, that's what I'm asking. Under the कार्तिक पढ़ा था पार्ट Yes, three parts, definitions, applications, verification of compliance. Correct. So, usme same thing was included, right? So, the audit scheme is... Why was this specifically attached to ROR, or collision regulations? It is there in every convention. Why did I tell you?
दिस वेरिफिकेशन ऑफ कंप्लायंस इज अटैच्ड टू एवरी कन्वेंशन. मैंने तुमको आरओआर पढ़ने के लिए इसलिए बोला ताकि तुम्हारा एक काम में दो काम हो जाए. मतलब आरओआर का पार्ट भी हमारा रेडी हो गया ना पढ़ के. 39, 40, 41 क्या है पार्ट है. एंड यू हैव अंडरस्टूड व्हाट इज बीओसी. सिमिलरली एवरी कन्वेंशन विल फैसिलिटेट अ वेरिफिकेशन ऑफ कंप्लायंस. आईएमओ विल वांट टू चेक पीएससी कि वो मारपोल को बराबर देखता है कि नहीं, सुलास को बराबर देखता है कि नहीं, आरओआर को बराबर देखता है कि नहीं, एंड सो ऑन. लोड लाइन, एवरी कन्वेंशन विल हैव अ प्रोविजन फॉर वेरिफिकेशन ऑफ कंप्लायंस. आईएमओ विल कीप अ चेक via audit on every contracting government. That is VOC. Okay? Part of ROR, I have said that you have two things to study. You will understand the function 3 part of it and ROR. So, flag state ka responsibility kya hai? Port state to samajh mein aa gaya. Flag state ki responsibility mein you need to understand there is something known as DMLC part 1 and DMLC part 2 leading to the issue of MLC certificate. How does that happen? Whenever there is a new ship constructed, you have an interim MLC given by the flag to the ship. Interim MLC certificate. उसी समय ध्यान से सुनो, उसी समय फ्लैग विल गिव अ डीएमएलसी पार्ट वन. पॉइंट नंबर थ्री देखो, फ्लैग विल गिव अ डीएमएलसी पार्ट वन टू द कंपनी. ये सिर्फ लिस्ट ऑफ रिक्वायरमेंट्स होती हैं जो कंपनी को कंप्लाई करनी है. एंड व्हाट इज द कंपनीज एजेंडा ऑन दीज पॉइंट्स. क्या पॉइंट्स हैं ये? ये सारे पॉइंट्स फ्लैग स्टेट एक चिट्ठे में ये सारे पॉइंट्स लिख के देगा एज क्वेश्चनेयर कि इन सब के आंसर्स दो. इज दैट क्लियर? फ्लैग स्टेट डीएमएलसी पार्ट वन में ये सारे पॉइंट्स लिख के देगा, बोलेगा इसके कमेंट्स दो. क्लियर? दैट इज डीएमएलसी पार्ट वन. दीज आर ओनली क्वेश्चंस, नथिंग एल्स. क्वेश्चंस बाय फ्लैग स्टेट टू द कंपनी. समझ में आ रहा है ऑल ऑफ यू? उसके बाद डीएमएलसी पार्ट टू में कंपनी उस पॉइंट्स के आंसर लिख के देगा फ्लैग स्टेट को फॉर अप्रूवल. दैट इज डीएमएलसी पार्ट टू. इज दैट क्लियर? हाँ नहीं है समथिंग क्या है कुछ. Got it. So this interim MLC certificate is issued to the ship. Ship. Okay. ये DMLC part one है. Example है ऐसी कहीं से मिला था online. This is a part one certificate. Declaration of Maritime Labour Compliance. DMLC, Declaration of Maritime Labour Compliance, Part 1. ठीक है? You should know the name. दिख रहा है यहाँ पे? Please have a look the first one. Minimum age, correct? MLC की requirement बताइए उसके आगे. Second देखो. Second, third, medical certification, qualification of seafarers, seafarers employment agreement, correct? Please have a look at the image now. यही points में बता रहा था. Minimum age, medical certification, qualification of seafarer, seafarer employment agreement. Just DMLC part 1, इसी sequence में वो pointers देगा. With the requirements कि इतना होना चाहिए, इतना होना चाहिए, इतना होना. Basically DMLC part 1 is like a declaration to the company कि भैया ये सब requirement देखो जहाज पे है क्या. Yes or no? Then DMLC part 2 में कंपनी ये सारे पॉइंट्स यानी रेगुलेशंस का रिप्लाई देगा. इसमें क्या बोल सकता है? मिनिमम एज के लिए क्या बोलेगा? फर्स्ट पॉइंट मिनिमम एज था, याद है, अंडर टाइटल 1. इसमें क्या बोलेगा? ऑल सी फेयरर्स इन आवर कंपनी आर अबव द एज ऑफ 18. वी हायर सी फेयरर्स ओनली अबव द एज ऑफ 18.
This is the remark company will give to flag state in DMLC part 2. Clear? इसीलिए आपके कंपनी में कितने भी सीफेयर आएंगे सब 18 साल की उम्र के ऊपर के होंगे. There will be no young seafarers. इसीलिए मैंने आपको बोला था ना, इसको चेक करो और देखो तुम्हारे जहाज पे कोई 17.5 साल का है क्या, वो नॉन कंप्लायंस में आ जाता है. क्लियर? पक्का? ठीक. सो दैट वाज डीएमएलसी पार्ट वन से पार्ट टू. ट्रांजिशन समझ में आया? आपके जहाज को इंटरिम एमएलसी मिलेगा, उसी दौरान कंपनी को डीएमएलसी पार्ट वन मिलेगा बाय द फ्लैग. आपको इंटरिम एमएलसी, कंपनी को डीएमएलसी पार्ट वन. कंपनी क्या करेगा, डीएमएलसी पार्ट वन में सारे रिमार्क्स भरेगा, डीएमएलसी पार्ट टू बनाएगा और फ्लैग स्टेट को वापस करेगा फॉर अप्रूवल. जैसे ये डीएमएलसी पार्ट टू अप्रूव होता है, it is confirmed that the vessel will get a MLC compliance certificate. Clear? Okay. So the onboard a ship, you will have DMLC part 1, DMLC part 2 and MLC certificate. Sab on board hoga uske baad. Clear? But the process is this. DMLC part 1 goes from flag to company, DMLC part 2 goes from company to flag for approval. DMLC part 1 is only list of questions for 16 points, jo maine aapko dikhaya. Correct? Ye sare. DMLC part 2 is answers to all these 16 points by the company, which goes for approval. Jab ye sara approve ho jayega, vessel will get a MLC certificate. Clear? सर दोनों ऑनबोर्ड होना नेसेसरी है पार्ट वन. बिल्कुल हाँ, इट्स रिक्वायर्ड बिकॉज दैट इज व्हाट इट विल शो कि आपकी कंपनी से क्या बात हुई थी फॉर दैट वेसल. दोज आर डिक्लेरेशंस फॉर एमएलसी. ठीक है, व्हाट योर कंपनी इज एग्रीड और ऑनबोर्ड एक्चुअली क्या हो रहा है, इसलिए वो होना जरूरी है वहां पे. क्लियर है? Or MLC. ठीक है? This is the main part. They are asking mainly these things. And कुछ requirements पूछते हैं, वो मैंने आपको एक narrative format में बताया, उसमें याद भी रहे. It is all about understanding कि MLC में what all things are primary and important. तो ये आपका फंडा क्लियर रखो. पहले तो सर्टिफिकेशन का मेन तो यही कॉमन क्वेश्चन आ रहा है, MLC का सर्टिफिकेशन कैसे होता है. इंटरिम के बाद डीएमएलसी पार्ट वन होगा ना? इंटरिम के दौरान डीएमएलसी पार्ट वन, बाद में नहीं, साथ में. शिप को इंटरिम एमएलसी जाएगा, कंपनी को डीएमएलसी पार्ट वन जाएगा. सिंपल. तो फाइनली एमएलसी टाइम पीरियड भी है सर? कुछ टाइम पीरियड भी है जिसके अंदर ये हो जाना चाहिए पूरा? 6 मंथ. ये देखो, MLC certificate is not exceeding 5 years. Interim MLC is for 6 months. Guys, इसमें कोई annual manual नहीं होता है. MLC ऐसा एक convention है जिसमें annual नहीं होता है. It is directly a intermediate inspection. That is between the second and third anniversary date. Okay? Between the second and third anniversary date, there is a MLC inspection. उसके बाद सीधा renewal होता है. ठीक है गाइस, दैट विल बी ऑल फॉर एमएलसी. अच्छा, लास्ट लाइन मोर इम्पोर्टेंट, लास्ट लाइन पढ़ो. एमएलसी इंस्पेक्शन नॉट एक्सीडिंग 3 इयर्स. ये जो इंटरवल दिख रहा है ना इंटरमीडिएट इंस्पेक्शन का, उसमें 3 साल से ज्यादा गैप नहीं हो सकता दोनों साइड, इंटरमीडिएट से पहले इंटरमीडिएट के बाद. More than 3 years का gap नहीं हो सकता. Okay, that is your intermediate inspection. एक ही है इसमें, याद रखो, MLC में एक ही inspection है.
इनिशियल के बाद सीधा इंटरमीडिएट, उसके बाद सीधा रहने वाला खत्म। तो सर्टिफिकेट मिलने के बाद जहाज पे एक ही इंस्पेक्शन होगा, उसके बाद सीधा रहने वाला। ओके क्लास, चलो वील स्टॉप हियर, दैट विल बी ऑल फॉर एमएलसी। ओके, एमएलसी के अमेंडमेंट्स हैं कुछ, आई विल सेंड इट टू यू, प्लीज रीड इट अक्रॉस। 2014 अमेंडमेंट टॉक्स अबाउट फाइनेंशियल सिक्योरिटी, 2016 अमेंडमेंट टॉक्स अबाउट योर हैरेसमेंट एंड बुलिंग, एंड 2018 अमेंडमेंट टॉक्स अबाउट वेजेस ड्यूरिंग पायरेसी हाईजैकिंग। ठीक है, 2004, अच्छा आज का सुविचार होमवर्क, 2014 अमेंडमेंट में दे हैड डिफाइंड व्हाट इज नोन एज अ अबैंडन्ड सी फेयरर, सो ऑल ऑफ यू विल फाइंड आउट टुडे, मेट्स एटलीस्ट। शुभम तुम फाइंड आउट करोगे व्हाट इज अबैंडन्ड सी फेयरर, मेट्स यू विल फाइंड आउट व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन अबैंडन्ड सी फेयरर एंड डिस्ट्रेस सी फेयरर। ठीक है, लिख लो भाई पे, अबैंडन्ड सी फेयरर एंड डिस्ट्रेस सी फेयरर, दिस इज व्हाट यू विल फाइंड आउट टुडे। Shubham, you should know what is an abandoned seafarer, and that is as per MLC 2014 amendment. मैं तुमको attachment भेजूंगा, refer कर लेना. And during as per your 2018 amendment, जो भी आपका time period हो during hijacking process of piracy, your contract period will continue with all the benefits, wages and everything. कॉन्ट्रैक्ट खत्म मतलब दैट डज नॉट मीन यू हैव टू लेट गो, बट ऑल दोज बेनिफिट्स विल कंटिन्यू ओनली अंटिल डेथ फॉर इट फॉर दैट पर्सन। ठीक है, दैट कॉन्ट्रैक्ट विल वैलिड अंटिल डेथ ड्यूरिंग हाईजैकिंग प्रोसेस ऑफ प्रोसेस। ठीक है, बट दैट इज द अमेंडमेंट ऑफ 2018, 16 का इतना कुछ नहीं, हैरेसमेंट बुलिंग का है खाली, मेन इज 14 एंड 18, ये पढ़ के जाना, पूछेगा 14 तो पूछता ही पूछता है, सर्टिफिकेट ऑफ फाइनेंशियल सिक्योरिटी, ओनर्स लायबिलिटी एंड अबैंडन्ड सी फेयरर, जरूर पूछेगा ये क्वेश्चंस एमएलसी में। क्लियर, आई विल सेंड इट, प्लीज रीड इट अक्रॉस, कुछ डाउट हो तो नेक्स्ट क्लास में डिस्कस कर सकते हैं। ठीक है, चलो, ओके गाइस, ठीक है, विल स्टॉप हियर, थैंक यू।